गली का दादा बनने चला मोटा बिल्ला, पर बत्तख भैया निकले बेसबॉल बैट वाले खिलाड़ी। टनन, बिल्ला क्लीन बोल्ड। बत्तख ने बिल्ले को ठेले पर लादा। अरे पर ये तो ट्रैप था। बत्तख ने फोन लगाया सुअर भाई को, और सुअर भाई क्या एंट्री मारी, मेंढक वाली सुपर बाइक पर। बिल्ले के तो होश फाख्ता, लेकिन बिल्ला भी उस्ताद निकला। पहाड़ से लुढ़काया पत्थर सुअर भाई की सुपर बाइक का कचुम्बर। पासा पलटा, अब बिल्ला बॉस, सुअर भाई ट्रॉली में। पहले सुअर भाई की शेविंग, बत्तख मियां बंधे सोच रहे मेरा नंबर कब। और फिर शानदार बारबेक्यू पार्टी, बत्तख रोस्ट, सुअर लटका, बिल्ला बना जंगली महाराज, ले रहा सेल्फी। आज तो बिल्ले की ही चांदी है, वाह जी वाह।